के बाद जरा करेंगे कफ सिरप के हवाले से। खांसी की दवा के गलत इस्तेमाल पर काबू पाने और अवामी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत ने उनकी फरोख्त के हवाले से सख्त ज़वाबित नाफिज करने का ऐलान कर दिया है। और इस नई हिदायत के मुताबिक बाज़ खांसी के जो अद्वियात है अब सिर्फ रजिस्टर्ड डॉक्टरों के दुरुस्त नुस्खे पर ही फरोख्त किए जा सकेंगे। हुकाम के मुताबिक ये फैसला नौजवानों में खांसी की अद्वियात के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल और इससे पैदा होने वाले सेहत के खतरात के पेश नजर लिया गया है। फार्मेसियों को हिदायत दी गई है कि वो नुस्खे की तस्दीक के बाद ही ऐसी अद्वियात फरोख्त करे, जबकि ड्रग इंस्पेक्टरों को मेडिकल स्टोरों की बाकायदा जांच और खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। माहिरीन सेहत ने इस इकदाम का खैर मकदम करते हुए कहा है कि इससे खुद इलाजी और अद्वियात के गलत इस्तेमाल में कमी आएगी और मरीजों की हिफाजत को मजीद यकीनी बनाया जा सकेगा।